बैंक के एटीएम में गार्ड था। एक दिन जिले का डीएम किसी काम से बैंक में आया, देखा तो 15-20 पुलिस वाले डीएम के साथ थे। इसने पूछा ये कौन है, तो किसी ने जवाब दिया डिस्ट्रिक्ट का मालिक है, डिस्ट्रिक्ट चलाता है। इसके सीने में आग लग गई, अपन को भी अब डिस्ट्रिक्ट चलाने का। ऐसी आग लगी सीने में कि अंदर बारूद जगने लग गया। नौकरी करते करते एटीएम में पढ़ाई करी, दिन रात एक कर दिया, आईएएस का एग्जाम पास किया यार, अब कलेक्टर बनेगा।